हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं हूँ शबनम और विल्कम बैक है आप सब का हमारे इस चानल फूट्स बेनफिट्स में आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे फलो के बारे में जो कि आपके हार्ट को हेल्दी रख सकता है सीने में धड़कता दिल हमारे शरीर को चलाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ओर्गन है ऐसे में हमें अपने दिल का बहुत खयाल रखना चाहिए दोस्तों हार्ट को हेल्दी रखने के लिए आप हेल्दी डाइट को चुने कुछ ऐसे फूट के बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में जिसके सेवन से हार्ट की बीमारियों का जोखें भी कम होगा तो चलिए आये जानते हैं वो फूट क्या है वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा बिना स्किप किये हुए सबसे पहला फैल है जामून हार्ट को हेल्दी रखने के लिए जामून का सेवन जरूर करें ऐसे पोशक तत्व पाये जाते हैं जो दिल को सुष्थ रखते हैं जामून के अलावा आप स्ट्रॉबरी, ब्लूबरी, रैश्बरी भी खा सकते हैं बरी में एंटी ऑक्सिदेंस सबस्से गुन होते हैं जो हार्ट के जोखिन को कम करते हैं दूसरा फैल है एवोकाडो, हार्ट को फिट रखने के लिए अवोकाडो को डाइट का हिससा ज़रूर बनाएँ एवोकाडो में मोनो-unsaturated fattyl次 ácido होता है जो हार्ट को हेल्दी बनाता है, इसेिला बैट या दूर होती है हम सबको पता है so apple खाने से heart healthy रहता है रोजाना एक apple खाने से LDL cholesterol भी कम होता है यहां तक की females में भी menopause के बाद रोजाना एक apple खाना जरूरी होता है इसके अलावा आप संत्रे लीजिए अपने डाइट में इसे immunity तो मजबूत होती है साथ में इसमें vitamin C, pectin और potassium भी पाये जाते हैं जो की overall health के लिए फायदे मंद होता है इसके साथ ही यह heart को भी आपके healthy रखता है और blood pressure को भी control में रखता है दोस्तों इसके साथ साथ आप अंगूर भी intake करें क्योंकि अंगूर tasty होने के साथ साथ पोशक तत्वों से भरपूर भी होता है because उसमें polyphenol और phenolic acids होता है जो कि अपकी दिल की सेहत के लिए अच्छा माना जाता है अंगूर में anti-inflammatory गुन होते हैं anti-flatment गुन पाया जाते हैं जो कि दिल को healthy बनाते हैं और बिमारियों से दूर रखते हैं अगर आपको कोई और specific वीडियो देखनी हों किसी और topic पर तो आप नीचे comment कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मिलती हूं next वीडियो के साथ till then stay happy, stay blessed and stay positive thanks for watching